como mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Vas y vienes a mi cama, a mi cama. हेलो दोस्तों, आज ये कीबोर्ड आया है, देख सकते हैं इसकी पैकेजिंग। देखो अमेज़न वाले अब कैसी पैकेजिंग देने लगे। मेरा कीबोर्ड और माउस ना थोड़ा सा खराब हो गया था, तो अब ये नया लिया है, तो आप लोग को दिखाते हैं। नाइस, अच्छा है दिखने में, बस पैकेजिंग वो है, ये देखो देख सकते हैं। और ये पुराने वाला इधर, ये देखिए ये पड़ा है पुराने वाला, नया वाला है। क्या है इसके अंदर? लगता है इधर डब्बे में पड़ा होगा, खोलना होगा। ये देख सकते हो आप लोग, ये है माउस। लग तो अच्छा रहा है। ये देखिए, ये है माउस। पुराने वाला भी ऐसे ही था, बस थोड़ा लुक उसका चेंज है। बाकी इसकी तार की क्वालिटी अच्छी लग रही है, लेकिन इसकी तार की क्वालिटी अलग लग रही है। तो जिस तरह से ये एंड स्पोर्ट्स का कीबोर्ड है, तो तार वैसी नहीं लग रही है। दोस्तों हम इसको लगा के चेक करते हैं, देखते हैं कैसा ये चल रहा है। इसके अंदर लाइटनिंग क्या है, इसको लगाते हैं हम। इससे क्या होता है, इससे लाइटें चेंज होती है। तो इसमें होगा, अभी नहीं दिख रहा होगा आप लोग को, दिख रहा है। बाकी माउस में भी देखो कलर चेंज वाला है। दोस्तों आपको मैंने कीबोर्ड तो दिखा दिया है, जो कि ये आज आया है अपने घर में। बस इसका भी एक वो जो होता है मैट सा, वो लेके आएंगे। तो अभी के लिए गाइस इतना ही। तो जिसने अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दो, और हमारा गोल था कि 100 सब्सक्राइबर्स का वो भी कंप्लीट करा दो। और जिसने अभी तक लेटेस्ट व्लॉग नहीं देखा है तो जाके उसको भी देख लेना। एंड यप, मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो।